दोस्तों, आप लोगों का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, आजकल सर्दियों का मौसम चल रहा है तो ऐसे में खांसी ज़्यादातर हर किसी को हो ही जाती है, चाहे बच्चा हो चाहे बड़ा हो। तो ये नुस्खा जो है छोटे से लेकर बड़ों तक के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, यानी कि एकदम रामबाण तरीके से काम करेगा। और बस आपको दिन में सुबह शाम इसका इस्तेमाल करना है। तो कैसे लेना है, क्या क्या बनाना है आपको इसमें, तो सबसे पहली चीज़ जो हम इसमें लेंगे लौंग की तासीर गर्म होती है। ये हमारे मुंह के गंदे बैक्टीरिया को अच्छे से ख़त्म करता है। ये बहुत ही ज़्यादा गुणकारी होता है सर्दी खांसी के लिए। तो खांसी को जड़ से मिटाने के लिए आज हम लौंग का इस्तेमाल करेंगे। साथ ही हम लेंगे 1 कप और 1 कप पानी ले लेंगे। हम पानी लेने के बाद में हम लेंगे एक ऐसा बर्तन जिसको हम अपने गैस पे रख सकते हैं, जिसको हमें पकाना है। तो 1 कप पानी डाल देंगे हम इस बर्तन में। दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके बाद में आपको लेने हैं ये लौंग। ये देख रहे हैं आप ना, इस तरीके के ये फूल वाले लौंग लेने हैं आपको। तो 4 लौंग ले लेते हैं हम, गिन करके आपको 4 लौंग लेने हैं, वो भी चारों फूल वाले। तो देखिए इस तरीके से ये 4 लौंग लेने हैं, पानी में डाल देंगे और पानी को अब अच्छी तरह से हम पका लेंगे ताकि हमारा पानी में अच्छे से लौंग का फ्लेवर आ जाए। तो देखिए दोस्तों, पानी हमारा गर्म हो रहा है, इसको हमें अच्छे से बॉईल करना है। देखिए पानी में खूब अच्छे से बॉईल आ रहे हैं और कलर भी चेंज हो गया है हमारे पानी का। तो 1 से 2 मिनट और पकाएंगे, फिर गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। तो दवाई हमारी पूरी तरीके से तैयार हो गई है। इसको पकाने के बाद में थोड़ी देर के लिए आपको पानी में ऐसे ही लौंग को छोड़ देना है। उसके बाद में आपको अपने कप में निकाल लेना है। ये देख सकते हैं हमने इसको निकाल लिया है। और इसका पीने से पहले आपको इसके लौंग जो हैं अंदर पड़े हुए, ये आपको निकाल देने हैं। जब पानी आप पिएंगे तो इसके लौंगों को निकाल देंगे। इस तरीके से सारे लौंग हम इसके निकाल देंगे। और पानी को आपको चाय की तरह सेवन करना है, यानी कि सिप सिप करके आपको इसको पीना है। ये देखिए सिप सिप करके आप पी लीजिए। आपको इसको पीना है दिन में 2 बार, सुबह में पीजिए और शाम में पीजिए। आप देखेंगे 1-2 बार के इस्तेमाल से ही आपकी खांसी जो है वो धीरे धीरे चली जाएगी, चाहे कितनी भी खांसी आती हो आपको। अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो आपको क्या करना है, बच्चों के लिए आपको करना है आधा कप पानी लेना है, 2 लौंग लेने हैं, अच्छी तरह से पका के बच्चों को भी सुबह शाम दीजिए। उनकी भी खांसी जड़ से चली जाएगी। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव रेमेडी है। आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपको फ़ायदा 100% मिलेगा। तो मिलते हैं नई वीडियो में नए नुस्खे के साथ।